हेलो गाइस, तो आज हमारे पास है Realme 5 का हेडसेट। तो इसकी डिस्प्ले चेंज करनी है। तो आइए आपको पूरा प्रोसेसर बता दें। मैंने स्टार्टिंग में वीडियो बनाना रह गया था, तो अभी मैंने बनाया। चलिए शुरू करते हैं। तो हमने डिस्प्ले चेंज कर दिए और प्रॉपर तरीके से डिस्प्ले चेंज करी है हमने। हम प्रोफेशनल तरीके से ही चेंज करते हैं, ऐसे नहीं कि जैसे तैसे लोकल तरीके से कर दे। प्रोफेशनल तरीके से बिल्कुल सही से टच वर्क करता है। ब्राइटनेस भी आपको शो करा देते हैं। हाई क्वालिटी की डिस्प्ले डालते हैं हम, लो क्वालिटी की नहीं डालते। तो ब्राइटनेस भी आप चेक कर सकते हो, ये लो टू हाई करके भी आपको बता देते हैं। ब्राइटनेस भी बहुत अच्छी है और इसकी फिनिशिंग भी हम आपको शो कर देते हैं कि भाई जो लाइट है वो कहीं से भी बाहर नहीं आ रही। ये देखिए, फ़ोन हमने ऑन कर दिया और आपको बॉर्डर दिखा रहा है, कहीं से भी लाइन बाहर नहीं आएगी। तो अगर आपको भी आपका काम करवाना हो फ़ोन का, तो हमसे कॉन्टेक्ट कीजिए और हमारे शॉप पर विज़िट कीजिए या ऑनलाइन भेज दीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।